बड़े रेगिस्तान के किनारे बूढ़ा माली रोज अपने छोटे से बगीचे से मीठे संतरे तोड़ता था। लेकिन कुछ दिनों बाद पेड़ से फल कम हो रहे हैं। माली को शक होता है कि सच जानने के लिए वो रात को पेड़ के पास छिपकर बैठ जाता है। तभी एक छोटी सी चिड़िया उड़कर आती है और एक संतरा तोड़कर ले जाने लगती है। माली धीरे धीरे उसका पीछा करता है। या जंगल के किनारे बने अपने छोटे से घोंसले में पहुंचती और संतरा को वहां रख देती। माली देखता है कि घोंसले में छोटे छोटे बच्चे भूखे बैठे हैं। वो समझ जाता है कि चिड़िया अपने बच्चों के लिए खाना जमा कर रही थी। अगले दिन अचानक तेज आंधी और बारिश शुरू हो जाती है। पेड़ हिलने लगता है और घोंसला गिरने की कगार पर पहुंच जाता है। माली तुरंत दौड़कर आता है और घोंसले को सुरक्षित जगह पर रख देता है।